I think it's important to understand the medium of, you know, particularly when we're talking about short film. It's very important to understand why we are making a short film. And it's also giving us a lot of opportunity because everybody can't afford to make a feature film. So this gives the producer, the director, the entire team an opportunity to say what they want creatively through this format. And it's also allows us to experiment in form with the script. And something like that helps actors to open out as well. And therefore, it's important, like in this case with Daira, that we are exploring new areas, particularly when it comes to personal relationships. And it's important for young filmmakers to be given their voice, and therefore, these short films are here to stay. 10 years ago, that wasn't the case, and I'm glad people are now taking these opportunities into their hands and making short films and allowing each filmmaker to express themselves where they want. That's what I have to say. What do you think is the best part of the film which you have seen just right now, Daira? What do you think, as you discuss, you know, it's more about relationship, more about emotion. Emotion is... It's exploring and, you know, stretching relationships to understand, to get at the root cause of, let's say, what this film is trying to say. So I think the most important, you know, fact, if you may say, or the point of the film is that exploration of that relationship. That is what it is. As you said just right now, you know, it is. Do you think it is one of the best phase for the industry? Short films? Yes, this is the best phase because, as I said, 10 years ago, nobody wanted to make a short film, and people were wondering, "Ki dikhayenge kahan?" Today, platforms short film ke liye beshumar hain. Aap apne phone pe bhi dikha sakte hain. You know, YouTube and social media is so vast today that. आप छोटी सी चीज़ देश के या यू नो पूरे वर्ल्ड के हर एक कोने में पहुंचती है तो ये शॉर्ट फिल्म का बिगेस्ट एडवांटेज है आज सर आप पैसे देखते हो शॉर्ट फिल्म्स आई डू लास्ट वन आई फॉरगेट द नेम ऑफ इट बट देयर सो मेनी बिकॉज आई एम वॉचिंग ऑन माई फोन एवरी डे What happened on professional front, sir, apart from this? Sorry? What happened on professional front? Though we keep on seeing you watching... No, I'm not here to discuss my professional assignments. I'm here to talk about short films and this film. That's it. Thank you so much, sir. All right, thank you. Hello. Hi. मैं काफ़ी एक्साइटेड था क्योंकि एक तो डायरेक्टर रणदीप और सप्तर्षि दुजुन दोनों ने मुझे पर्सनली बोला आना ही पड़ेगा तो मैं आया और मुझे अच्छा लगा मुमताज भी मेरे दोस्त है और तीनों ने बहुत अच्छा काम किया आई थिंक कंटेंट इज़ रियली वेरी वेरी ये आज का कंटेंट है और जिस हिसाब से ये फ्रीडम की बातचीत करते हैं इस फिल्म में सो मैं अभी देखा पहला शो सो मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं तीनों को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ एंड विश ऑल ऑफ देम वेरी वेरी बेस्ट और मुझे इस ऐप के बारे में पता नहीं था जियो गुरु सो मैं उनको भी कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ सो थैंक यू वेरी मच नहीं जी देखिए मैं जब कोई फिल्म देखता हूँ फिल्म करता हूँ मैं उसमें एक्सपेक्टेशन तो नहीं है मैं देखता हूँ कि एक अच्छी चीज़ बनाने की कोशिश की है देखिए हर चीज़ का कोई सीमा नहीं है कि दिस इज़ द लिमिट सो आई थिंक जिस पता चलता है एक किस्म का बजट होता है एक किस्म का आपके वो साधन दिया जाता है उस साधन में आपको पूरी पिक्चर कंप्लीट करनी पड़ती है और आज के डेट पर थैंक्स टू द डिजिटल प्लेटफॉर्म की इस हिसाब से बहुत लोग शॉर्ट फिल्म बना रहे हैं जो बाद में फीचर फिल्म बनाने के लिए सोच रहे हैं सो दिस इज़ अ फैंटेस्टिक आइडिया टू मेक अ शॉर्ट फिल्म फर्स्ट then the feature film. So in that way, I think he, the director, Ranodeep, he succeeded. So again, I want to congratulate him. सप्तर्षि मुमताज दोनों मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं मुमताज के साथ काम नहीं किया बस सप्तर्षि तो बहुत आई थिंक मोर देन 15 ईयर्स सो मैं उनके मतलब हर चीज़ जानता हूँ और हम एक दूसरे के काम को फॉलो करते हैं बहुत अच्छा काम किया सो आई थिंक मैं सप्तर्षि मुमताज को एक्टर होने के नाते मैं चाहता हूँ कि और बहुत अच्छा अच्छा काम करें अब तो हिंदी में भी कर रहे हैं सो कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ और डायरेक्टर को चाहता हूँ कि जल्द से जल्द फीचर फिल्म बनाएं सो
थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। एक्साइटेड इतना हूँ कि पिछले दो रात से सो नहीं पाए ढंग से, बटरफ्लाइज इन द स्टमक। हर अभिनेता के लिए, हर एक्टर के लिए ये बड़ा नॉर्मल सा सिचुएशन होता है जब उसकी फिल्म रिलीज होती है और जनता के सामने दिखाया जाता है, लोग आते हैं, चाहे वो मीडिया हो, दोस्त हो, परिवार हो, और उनसे फीडबैक मिलता है कि पिक्चर कैसी लगी, इन द सेंस जो मेहनत हमने डाली है फिल्म पे वो कितनी कारगर साबित हुई, हाउ सक्सेसफुल इट हैज़ बिकम। लोगों को अच्छा लगता है तो बहुत अच्छा लगता है, अप्रिसिएशन मिलता है तो हम खुश होते हैं, नहीं मिलता है तो हम ये मान के चलते हैं कि चलो प्रयास अच्छा रहा, आगे इससे अच्छा और करेंगे और बढ़िया चीज़ बनाएंगे ताकि लोगों को पसंद आए। देखिए मेरा कैरेक्टर जो है वो एक आम मिडिल क्लास एजुकेटेड आदमी का है जो किसी कॉर्पोरेट कंपनी में काम करता है एंड ही इज़ इन अ लिव इन रिलेशनशिप विद हिज गर्लफ्रेंड। सो अब कुछ ऐसा हो जाता है एक शाम कि उनके रिलेशनशिप का जो दारोमदार है वो थोड़ा सा हिल जाता है, संतुलन थोड़ा सा बिगड़ जाता है एंड बिकॉज ऑफ दैट आगे क्या होता है इज द बेसिक क्रक्स ऑफ द स्टोरी एंड वो चलते चलते परत दर परत चीज़ें खुलती जाती हैं, रिलेशनशिप के जो दायरे हैं स्वयं से वो खुलता जाता है और ऑडियंस को पता चलने लगता है कि आखिर लिव इन रिलेशनशिप करना चाहिए नहीं चाहिए, अगर चाहिए तो क्यों, नहीं चाहिए तो क्यों, और एंड इज़ लाइक सब कुछ बोल दूंगा तो पिक्चर ही लोग देखने नहीं जाएंगे, बट एनीवेज इट्स अबाउट अ लिव इन रिलेशनशिप एंड द रिपरकशंस एंड द इफेक्ट्स ऑफ द रिलेशनशिप ऑन द कपल देमसेल्व्स। सो दैट्स इन शॉर्ट अबाउट दायरा। देखिए अमूमन ऐसा होता है कि हम एक्टर्स जो हैं बहुत ज़्यादा अपने थॉट्स उस पर नहीं लगाते, अगर हमें स्क्रिप्ट पसंद आती है तो हम अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्ट एंड अकॉर्डिंग टू द डायरेक्टर काम करते हैं। मुझे स्क्रिप्ट पसंद आई थी तो डेफिनेटली स्क्रिप्ट पसंद आई थी, कहने का मतलब ये है कि मैं कहीं ना कहीं इस स्टोरी से, इस प्लॉट से आइडेंटिफाई करता हूँ, तो मेरे लिए लिव इन कोई बुरी बात या कोई मलाल या कोई टैबू नहीं है, ये एक चॉइस है, एक मैच्योर्ड इंडिविजुअल्स के चॉइस है, वो शादी करके रहना चाहें वेल एंड गुड, वो लिव इन में रहना चाहें वेल एंड गुड, और इस पे मुझे नहीं लगता किसी पर भी किसी किस्म की पाबंदी होनी चाहिए, दैट्स व्हाट आई फील अबाउट इट। हाँ बस एक ही दायरा होता है, चीट ना करें बस, चाहे वो इमोशनल चीटिंग हो चाहे वो फिजिकल चीटिंग हो, चीटिंग चीटिंग होती है, मेरे हिसाब से दायरा वो होना चाहिए, बाकी सात खून माफ। बहुत वेलकम। बारह जून से आप दायरा द प्रिज्म ऑफ रिलेशनशिप देख सकते हैं स्ट्रीमिंग डायरेक्टली ऑन जियो गुरु ऐप, काइंडली डाउनलोड द ऐप एंड एंजॉय। थैंक यू सो मच। बहुत एक्साइटेड है क्योंकि ये मेरा फर्स्ट बॉलीवुड का फिल्म है, इससे पहले मैंने बंगाली में दो फिल्म किया है तो वो बहुत सक्सेस थी, लेकिन सबका सपना रहता है कि मुझे भी बॉलीवुड में काम करना है, तो ये मेरा फर्स्ट डेब्यू है तो आज बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत टेंशन भी हो रहा है थोड़ा सा कि क्या मतलब एक्साइटमेंट में क्या मैं बोलूँ क्या ना बोलूँ, मुझे ठीक से याद भी नहीं है, ऐसे स्क्रिप्ट भी नहीं बनाया। इस फिल्म में तो सबसे जो इम्पोर्टेंट था इसका फिल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक, क्योंकि पूरा एक शॉर्ट फिल्म है तो, और जो होता है ना शॉर्ट फिल्म में कुछ थोड़ा से टाइम में बहुत कुछ पूरा बताना पड़ता है, तो इसीलिए हम लोगों को टारगेट था कि म्यूज़िक ऐसा हो ताकि स्क्रीन हर एक सीन डेवलप होते होते जाते जैसे जाए उसका जैसे ट्रांसफॉर्मेशन अच्छे से हो, तो वही मेरा पहले से टारगेट था इस फिल्म का। और इस फिल्म में एक ही गाना है, एक रैप सॉन्ग है
जो मैंने इस गाने के एंड में आ रहा है, जो एक लास्ट में जो एक सस्पेंस रह रहा है फिल्म का, वो वही से गाना शुरू हो रहा है, वो एंड कट में जा रहा है पूरा गाना। देखिए वैसे तो म्यूजिक का तो कोई भाषा नहीं रहता है, मैं बंगाली में काम किया तो बंगाली वो भी म्यूजिक है, हिंदी में भी बेसिक म्यूजिक है। जैसे देखा जाए बहुत सारे बंगाली गाना जो पहले बनते थे वो फिर बाद में हिंदी में हिंदी वर्षन में होता है, जो हिट गाना बाद में यहाँ से हिंदी वर्षन में होता है, एच डी बर्मन से शुरू करके लेके अभी भी प्रीतम दास है, हर कोई जैसे हिट गाना जो बंगाली में होता था बाद में हिंदी में होता है। तो वैसे लैंग्वेज में तो कोई वेरिएशन नहीं है, लेकिन म्यूजिक यूनिवर्सल है। तो हाँ, लेकिन क्या होता है ना कि थोड़ा सा अलग कुछ सोचना पड़ता है, अलग सा कुछ प्लानिंग करना पड़ता है कि क्या फिल्म के अनुसार मुझे म्यूज़िक बनाना पड़ता है, उसके स्क्रिप्ट अनुसार। मैं ऐसा नहीं करता हूँ कि पहले गाना बना कर रखता हूँ फिर उस फिल्म में जो गाना फिट होता है मैं वो वैसा नहीं घुसा, मैं उसके फिल्म का स्क्रिप्ट पढ़ के फिर उसके ऊपर गाना बनाने का कोशिश करता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर फिल्म। 12 तारीख से हम लोग का फिल्म जियोगुरु ऐप में लॉन्च होने वाला है, तो आप सभी सब्सक्राइब करके जियोगुरु ऐप में दायरा देखिए। आई होप सबको बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू। रियली गुड, खूब ভালো হয়েছে। আর যেরকম ভাবে হয়েছে মানে ভালো এটা খাওয়া যাচ্ছে না। থোড়ে সিস্টেম রেখে রাখা পানি ওকে। সবচেয়ে পহলে ফিল্ম দায়রা কি স্ক্রিনিং হো চুকি হ্যায়, ক্যা কমপ্লিমেন্টস মিল রহা আপকো, সবচেয়ে পহলে ইয়ে বতাইয়ে সেন্টার রহেগা, আপ আপনে আপনে কিরদার কে বারে মে থোড়া সা হামারি অডিয়েন্স কো। Ladies first, please आप बताएं। Well, I'm just very excited क्योंकि this is my first short film and it's released here and people are loving it, so I'm very excited about it and I still have butterflies in my stomach because obviously every film is, it feels like it's the first film though I've done so many already and yet you know the feeling just never stops, it just keeps coming back over and over again. And other than that, it's just an amazing, magical feeling, and I want to feel like this till the like last day of my life, practically. Thank you, Ms. Sonali Chatterjee. Oh, जी. Thank you. अब विकी अवस्थी की बारी है, जो कि मेरे किरदार का नाम है. अच्छा लग रहा है, लोगों को पसंद आ रही है पिक्चर, अच्छे फीडबैक्स मिल रहे हैं, अप्रिशिएट हो रहा है, और हर कलाकार के लिए, हर अभिनेता के लिए एक बहुत बड़ी बात होती है जब उसका काम पसंद किया जाता है. अब पिक्चर में हम ही दोनों हैं तो हम दोनों का काम जाहिर सी बात है या तो पसंद आएगी लोगों को या पसंद नहीं आएगी. फॉर्चुनेटली काम पसंद आ रहा है और आप लोगों को तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं. वी थैंक यू. इट फील्स वेरी सरियल इफ आई एम नॉट रॉन्ग, इजंट इट? एंड एज़ शी सेड, वेरी मैजिकल कि वी आर हियर, पीपल हैव कम, इट्स अ लवली गैदरिंग एंड पीपल आर सीइंग द शो एंड दे आर लविंग द वर्क, दे आर लविंग द कंप्लीट फिल्म इन टोटैलिटी. तो बड़ा अच्छा लगता है, जो मेहनत हमने डाली है इसके पीछे जब उसका फल आता है तो बड़ा रसीला होता है, बहुत अच्छा लगता है. देन इट फील्स लाइक हां कुछ किए है, यू नो इतना काम करने के बाद यू फील गुड कि हां ठीक है, यू नो इट्स जस्टिफाइड. राइट. आल्सो इफ वी टॉक अबाउट द प्रिपरेशन, कम समय में बहुत सारी चीजें करनी होती है स्पेशली इन शॉर्ट फिल्म, तो कितना चैलेंजिंग था आप लोगों के लिए, अगर कुछ बताएं प्रिपरेशन प्रोसेस और चैलेंजेस क्या-क्या थे आप लोगों के? चैलेंज ये था कि बहुत कम वक्त में हमें, अब देखिए ये शॉर्ट फिल्म है, कोई फीचर लेंथ फिल्म तो है नहीं, पर फिर भी शॉर्ट लेंथ के हिसाब से भी बहुत कम वक्त में हमें ये पिक्चर को बनानी थी, कंप्लीट करनी थी, वो सबसे बड़ा चैलेंज था टेक्निकली एंड क्रिएटिवली आल्सो. और अलावा उसके मेरे लिए चैलेंज ये था कि मैंने मुमताज़ के बारे में बहुत सुना था, मिला नहीं था, तो मुझे बड़ा डर था कि सेट पर ये कैसे रहेंगी, इनके साथ मैं सीन कैसे करूँगा. इन्होंने मुझे मतलब थोड़ा सा वो दिखा दिया तो मैं तो डर जाऊंगा, पर लकीली ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और लकीली उन्होंने मुझे वैनिश भी नहीं किया क्योंकि ये जादू बहुत अच्छा जानती हैं. तो बट जोक्स अपार्ट, इट वाज लवली वर्किंग. एंड जो विकी अवस्थी और सोनाली चैटर्जी का जो कैरेक्टर है, उनका जो किरदार है, वो कोई भी आम, किसी भी आम मेट्रो सिटी में रहने वाले कपल की तरह है, इसीलिए अलग से बहुत ज़्यादा बॉडी लैंग्वेज पे काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ी. हाँ, पर मेंटल लेवल पे आई एम श्योर वी हैड टू, यू नो, कम डाउन टू देयर एस्थेटिक्स एंड कम डाउन टू देयर वेवलेंथ ऑफ विकी एंड सोनाली व्हेन दे आर लिविंग टुगेदर. उनके बीच में जो अपहीवल होता है, जो एक टर्मोइल आता है, उसको कैसे हैंडल करते हैं, दैट वॉज, आई मीन क्रिएटिवली हम एक्टर्स के लिए वी लुक फॉरवर्ड टू दैट काइंड ऑफ चैलेंज. आई थिंक आई मस्ट
give the whole credit to the director when it comes to this, because a short film, the challenge is most for the scriptwriter and the director, because bahut kam time pe bahut kuch bolna padta hai. Like you have to like portray and create a situation in a very little span of time. And as actors, I think we just followed the brief. Exactly. And of course, if we tried to create the characters and bring it to life as much as possible. And I'm just happy that everybody's liking it. Yay! मैं डरा हुआ था, इनसिक्योर नहीं था, मैं बहुत डरा हुआ था. आई एम अ कराटे किड बाय द वे. मुझे डर था कि ये मुझे वैनिश ना कर दे. पसंद नहीं है एक्टर, पसंद नहीं आया तो बम्बई से कौन आया, चलो वैनिश कर देते हैं. I think it was amazing. Like the first time when I met him, dekh ke mujhe laga ha theek hai, you know, obviously ek I was a bit worried that new person that I'm going to work with, so you know, if agar chemistry acha nahi hua ya nahi jame to kaise hoga, because hamari reading bhi nahi hui thi. Exactly. So but then I think he was very comfortable to work with, so I enjoyed working with him, and he's very understanding and cooperative, you know. Short pe bhi like he gave his viewpoints and advices, so it was good. And hum log jab shoot bhi kar rahe the, bahut raat bhi ban chuka tha, it was like pretty late. भूख लग रही थी तो उन्होंने कहा था कि अगर अच्छा खाना नहीं मिलेगा तो इनको काट के खा लेंगे. ओके, लास्टली ऑडियंस को क्या कहना चाहेंगे, फिल्म कौन से प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली है थोड़ा सा बता दीजिए हमारी. So this is a new app called Jio Guru, and they're coming up with a big bang, and I'm just we all are very happy that you know, they're coming up with this new entertaining app, and Daira is a part of this app, and this is how we are releasing this short film. And the trailer is already out on YouTube, Jio Guru ka site mein, so please go like it, share it, subscribe it, and खूब देखें और सबको बताएं इस ऐप के बारे में, और सबसे कहें कि मेरे फ़ोन पे है, क्या तुम्हारे फ़ोन पे है? Absolutely. और डाउनलोड करें स्ट्रीमिंग लाइव ऑन जियो गुरु ऐप, दायरा प्रिज्म ऑफ रिलेशनशिप, 12 जून ऑनवर्ड्स. आप प्लीज़ देखें, एंजॉय करें, एंड सबको रेफर करें. मोस्ट वेलकम. यूएसपी के लिए तो फिल्म को देखना पड़ेगा, बट ये फिल्म का यूएसपी है कि हमारा जेनरेशन जो है, ये हमारा रिलेशनशिप को लेके बहुत कंफ्यूज है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप है हम लोगों का. सो ये बेसिकली एक शॉर्ट फीचर है जो मतलब लिव टुगेदर के ऊपर है. ये लिव टुगेदर हमारा कल्चर, हमारा संस्कृति नहीं है. ये लिव टुगेदर में सिर्फ प्यार होता है, ये प्यार के नाम पे मुखौटा होता है. इसके ऊपर पूरा प्रोजेक्ट है, तो देखना पड़ेगा डेफिनेटली. शॉर्ट फिल्म में जो है कम समय में बहुत सारी बातें, हाँ, एक मैसेज देना होता है, कितना चैलेंजिंग था आपके लिए, और स्टार कास्ट के बारे में क्या कहना चाहेंगे? जैसे स्टार कास्ट में तो मेरा दो बंगाली पिक्चर कमर्शियल रिलीज हो चुका है, नॉट ए डर्टी फिल्म एंड नुपुर बोल के. ये मेरा फर्स्ट शॉर्ट बॉलीवुड फीचर है एंड बॉलीवुड डेब्यू है. सो चैलेंजिंग तो डेफिनेटली था, बिकॉज मैं पहले दो फीचर फिल्म कर चुका हूँ बंगाल में. सो
यही चैलेंज है जो कम समय में एक स्टोरी को एक दायरे में बांधना और उसको प्रेजेंट करना और ऑडियंस देख के उसको कैसा लगता है, उसका फीडबैक आज इसका प्रीमियर हो रहा है ऑडियंस देख के बोलेगा, तो डेफिनेटली बहुत चैलेंजिंग था। एंड आई होप एंड आई एम कॉन्फिडेंट ये सबको बहुत अच्छा लगेगा एंड वर्ल्ड वाइड इसका जो मैसेज है ये मतलब बहुत पॉजिटिव रहेगा, हमको पॉजिटिव फीडबैक मिलेगा। स्टार कास्ट में है इसमें मुमताज़ पहले साला खड़ूस किए थे एंड मुंबई का सप्तऋषि है यहाँ पे। मुमताज़ पहले मेरे साथ नॉटी डॉटी फिल्म में भी काम कर चुके हैं तो हम जानते हैं, हमारा अंडरस्टैंडिंग ऐसा है एंड मुमताज़ बहुत स्ट्रॉन्ग एक्ट्रेस है। सो डेफिनेटली इसमें दो कैरेक्टर है, एक है मोना का और एक है जय का, दोनों कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, एक वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर एक कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करती है, दो कपिल को लेकर ये फिल्म। मैं 100% बिलीव करता हूँ बट मेरा ये मानना है कि उसमें प्यार है कि नहीं, या प्यार के नाम पे सिर्फ मुखौटा है, ये फिल्म में दिखाया गया है। लिव इन हमारा कल्चर, हमारा संस्कृति नहीं है, ये विदेशी कल्चर है बट उसको एक्सेप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट उसमें प्यार है या प्यार के नाम पे मुखौटा है, बस वही ये फिल्म में क्वेश्चन मार्क है। प्यार तो सबसे सब माने दायरा, प्यार का कोई दायरा नहीं होता ये हम मानते हैं, बट अपार्ट फ्रॉम दैट के हम लोगों का जो क्या होता है ना इंडिपेंडेंस हम लोगों में जो होता है उसको क्रॉस नहीं करना चाहिए, वो हमारा मानना है पर्सनल। ये बहुत बहुत जल्द जियो गुरु ऐप्स में आएगा, ये न्यू ऐप्स आ रहा है, लॉन्च हो रहा है वर्ल्ड वाइड, तो इसमें आएगा, ऑलरेडी ट्रेलर लॉन्च हो चुका है और आज इसका स्क्रीनिंग है, तो डेफिनेटली बहुत जल्द इसका स्ट्रीमिंग हो जाएगा, तो आप लोग डेफिनेटली जियो गुरु ऐप्स में जाइए और डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, वहाँ पर दिखाई देगा। थैंक यू सो मच। बेसिकली मेरा पहला पिक्चर है एज ए प्रोड्यूसर और definitely as always ki pehla show ho raha hai, so in a way I'm really excited and I'm really thankful to Jio Guru app for choosing this picture in their app and I'm sure jis tarike ka casting hua hai aur jis tarike ka acting hua hai plus direction everything taken combined together this has been a really a good experience and mere khayal se darshakon ko bhi bahut acha lagega ye picture. शॉर्ट फिल्म का इसलिए मैं इसलिए कहूँगा कि शॉर्ट फिल्म एक तरह से मेरा एक पास रह चुका है डिजिटल का, क्योंकि डिजिटल का पास रह चुका है इसीलिए डिजिटली उस चीज़ को पहला लाना मेरा एक तरह से एक आप कह सकते हैं एक मन का ख्वाहिश था, तो उसी को पूरा किया सबसे पहले, बट डेफिनेटली एज वी गो अहेड देयर विल बी सम प्लान्स टू डू लॉन्ग फिल्म्स एज वेल। देखिए मैं एक चीज़ हमेशा मानता हूँ कि डायरेक्टर डायरेक्टर की जगह पे है, प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर की जगह पे होता है, तो मेरा काम जैसे शुरू में स्टोरी सुनना, स्टोरी को समझना, कौन एक्टिंग कर रहे हैं, क्या एवरीबॉडी जो भी जो डिपार्टमेंट में जो इंचार्ज है उनका बात को ठीक से रखना, बट आई एज अ प्रोड्यूसर आई एम इन्वॉल्व इन द मेकिंग ऑफ द मूवी, लेकिन एक तरह से डायरेक्टर को वो छूट मिलना चाहिए जो मैं हमेशा सोचता हूँ कि क्योंकि ये उनका ब्रेन चाइल्ड होता है, तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये चीज़ हमेशा होना चाहिए कि एक तरह से उसी चीज़ को काम करने का वो फ्रीडम मिलना चाहिए, क्योंकि कई बार हम लोग देखते हैं कि चाहे किसी भी हिंदी मूवी हो या कोई भी किसी की कुछ ऐसे इंस्टेंसेस आते हैं कभी कभार कि बोला जाता है कि डायरेक्टर ने अपना वो कहते हैं कि भाई मैं ठीक से काम नहीं कर पाया क्योंकि प्रोड्यूसर का ये बोला था ये इनको लोड लो ये करो ऐसा करो स्टोरी ऐसा घुमाओ, सो उस तरीके से नहीं होना चाहिए, डायरेक्टर शुड बी अ डायरेक्टर। तो मेरा काम डेफिनेटली ये है कि मैं स्टोरी को देखूँगा स्टोरी को परखूँगा समझूँगा जानूँगा और उसके बाद मैं ये तय करूँगा कि ये स्टोरी मार्केट में कैसी परफॉर्मेंस दे सकती है, बट अल्टीमेटली द कैप्टन ऑफ द शिप इज़ द डायरेक्टर। एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेजेंटर एंड प्रोड्यूसर के पहले से हम लोग बहुत अच्छे दोस्त हैं, वी आर वेरी गुड फ्रेंड्स,
तो इसमें क्या होता है, जब वो बोला कि हमें मूवी प्रोड्यूस किया तो हमने चलो देखते हैं कैसे मूवी, तो मूवी देख के लगा कि इट्स अ वेरी यूनिक कॉन्सेप्ट, तो कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है इसलिए। तो क्या हुआ, हम लोग सोचा कि हमारा ऐप में रहने से अच्छा होगा तो ऑडियंस को भी अच्छा लगेगा, क्योंकि जो बेसिकली ऐप चलता है यंग जनरेशन के ऊपर, द कॉन्सेप्ट वेरी रिलेटेड टू यंग जनरेशन, दैट्स वाई वी ऑलरेडी स्ट्रीमिंग स्टार्ट हो गया, आप लोग देख सकते हैं जो ऐप डाउनलोड करके। बेसिकली हाँ, ये जियो गुरु ऐप में आप लोग ये डाउनलोड करके देख सकते हैं, और बेसिकली ये कॉन्टेम्पररी मतलब जो कंटेंट है बहुत ही अभी का मतलब अभी का बहुत रेलिवेंट है, क्योंकि लिव इन रिलेशनशिप में क्या होता है, हम लोग का वेस्टर्नाइज जो कल्चर है वो हम लोग भी अभी ले रहे हैं, टाइम के साथ एडजस्ट है कंटेंट जो है, और यंग जनरेशन के साथ इसका अटेंशन है, इसका टच है, इसलिए हम लोग सोचे कि ये स्टोरी अगर हमारा इसमें आएगा तो और भी थोड़ा ज़्यादा यंग जनरेशन शायद हमारे साथ आएगा। और ONG तो है मेरा दादा, मेरा दोस्त। थैंक यू। दायरा इज लिमिटेशंस, और आई थिंक ये ऐसी शॉर्ट स्टोरी है जिससे ऑडियंस इमीडिएटली कनेक्ट करेगी, बिकॉज ये टॉपिक ही ऐसा है, चाहे आप मैरिड हो, चाहे लिव इन में हो, चाहे लवर्स हो, चाहे जो भी हो, इन एनी रिलेशनशिप एक दायरा आके एक एक मोमेंट आता है जहाँ पे आप डिसीजन मेकिंग में फंस जाते हो कि कितना आपको स्ट्रेच करना है, कहाँ आपको यू नो फुट डाउन करना है, क्या डिसीजंस लेने हैं, रिलेशनशिप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देना है या अपने करियर को देना है। सो आई थिंक बहुत ही रिलेटेबल टॉपिक है, ऑडियंस इमीडिएटली कनेक्ट हो जाएगी एंड रिलेट कर पाएगी, बिकॉज हर कोई इससे गुजरता ही गुजरता है। आप कितना रिलेट करते हैं रिलेशनशिप के जो टॉपिक है उसमें? सी इट्स अ वेरी पर्सनल चॉइस, मैं तो शादीशुदा हूँ, सो बिलीव करने की बात आई डोंट, आई कैन नॉट रियली कमेंट ऑन इट, बट पर्सनल चॉइस है, टाइम बदलता जा रहा है, लोग कमिटमेंट से घबराने लग गए हैं, प्रेशर्स लगने लगे हैं लोगों को कमिटमेंट से, शादी के नाम से प्रेशर्स लगने लगे हैं, लोगों को लगता है कि लिव इन का मतलब है कि हमारे पास चॉइस है कि कुछ प्रॉब्लम आए तो हम वॉकआउट कर सकते हैं। सो आई थिंक ज़्यादा से ज़्यादा लोग आजकल लिव इन में जा रहे हैं, बट माई पर्सनल ओपिनियन या माई पर्सनल ऑब्जर्वेशन ये है कि कुछ भी कहो, जब आप एक रिलेशनशिप में होते हो तो कमिटमेंट आती ही है, प्रेशर्स बेसिक होते हैं, आप एक यू नो दोराहे पे पहुंच ही जाते हो कभी ना कभी, कोई ना कोई डिसीजन को लेके, सो इससे आप एस्केप नहीं कर सकते। ऑडियंस से क्या कहना चाहेंगे, कौन से प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने वाली है और ऑडियंस को क्यों देखनी चाहिए? आई एम होपिंग एज अ प्रोड्यूसर, को प्रोड्यूसर की, एसोसिएट प्रोड्यूसर की, ये सब जगह रिलीज हो, एंड इससे और भी ज़्यादा दायरा तो ऑफकोर्स इज स्टार्ट फॉर अस, बट आई एम होपिंग कि ऐसे बहुत सारे रिलेटेबल टॉपिक्स को हम लोग एक्सप्लोर करें और आप तक पहुँचाएँ, एंड आई एम बेसिकली एन एक्टर, सो आई रियली विश माई ऑडियंस वुड लव दिस एंड रिलेट टू इट। आई एम कमिंग बैक सून, सो इट्स बहुत ज़्यादा इनिशियल स्टेज में है, बट मैंने अभी एक शॉर्ट फिल्म, मैंने अभी एक मदर्स डे के लिए ऐड की है जरीना वहाब की जी के साथ, इंस्टाग्राम पे वो रिलीज़ हो चुकी है, प्लीज़ वो देखिए, एंड ऑडियंस को तो बहुत मतलब इंस्टा लाइक्स तो बहुत आए हैं, दैट वाज माय बिगनिंग आफ्टर 2 ईयर्स, एंड स्मॉल स्क्रीन्स सीरियस तो चलते रहते हैं, तो होपफुली सून माय फैंस वुड सी मी। थैंक यू सो मच, थैंक यू। सबसे पहले तो जानना चाहेंगे स्क्रीनिंग रखी गई है दायरा की, आपने फिल्म देखी, कैसी लगी, क्या कहना चाहेंगे? अभी तक तो फिल्म देखी नहीं है, आई जस्ट गो इनसाइड फॉर द नेक्स्ट शो, तो अभी देखेंगे, लेट्स सी। ओके,
एक्सपेक्टेशंस तो काफ़ी होती है और साथ में जो आई मीन द प्रोडक्शन हाउस जो प्रोड्यूसर्स हैं वो ओवरसीज के हैं तो यू नो यू गेट समथिंग कि यार कुछ अच्छा हो सकता है कुछ नया हो सकता है सो लेट्स सी अभी क्या होता है कंसेप्ट ये फिल्म के बारे में तो अभी इतना मुझे मालूम नहीं है आई विल जस्ट सी बट राइट नाउ द एरा इज ऑफ कंटेंट तो कंटेंट इज़ द किंग अभी ऐसा नहीं है कि एक बहुत बड़ा स्टार होगा तो फिल्म ऐसे ही चली जाएगी वो पहले दो दिन चलेगी तीसरे दिन पिटेगी ओके लिव इन पे आई थिंक लिव इन इज़ वेरी कूल और इंडिया में बहुत ही नया कॉन्सेप्ट है बट वेन यू गो आउटसाइड वेन यू गो ओवरसीज वेन यू गो टू यू एस और लंडन एनी वेयर सो यू विल गेट टू नो कि ये बहुत ही कॉमन है उधर राइट नाउ आई वॉज शूटिंग लाइक 3 months आई वॉज इन लंडन मैं एक डेढ़ महीना लंडन में था 3 महीने पहले तो वहाँ पर काफ़ी लोगों से मुझे मिलने को मिला एंड आई हैड सम रिलेटिव उधर तो वहाँ पर जाकर भी पता चला कि यहाँ पर जो लिव इन है वो बहुत ही आगे और कितने ज़्यादा मुझे रिलेशन देखने मिले जिन्होंने मैरिज ही नहीं किया और उनके लिव इन को ऑलरेडी 6 years, 7 years एंड दे आर ऑलरेडी एज ऑफ 35 यहाँ पर तो 25 होते हैं तो पहले ही मॉम डैड पीछे पड़ जाते हैं कि क्या करना है बेटा अभी क्या करना है देखिए सबके लिए अपना अपना एक एक्सपेक्टेशन होता है सबका एक अपना एस्पेक्ट होता है कि हाँ मेरे लिए ये मेरा लाइन है कि ये मुझे कभी क्रॉस नहीं करना है तो मैं इसमें एवरी टाइम आई लीव इट अपॉन ऑडियंस कि किसको क्या अच्छा लगता है और किसको क्या नहीं बिकॉज एवरी वन हैज़ देयर ओन ओपिनियन ओके आफ्टर उड़ता पंजाब जैसे कि आपने कहा यूवर फॉर शूट या बताना चाहेंगे कौन सी फिल्म सो आफ्टर उड़ता पंजाब माय रीसेंट रिलीज वाज गोल्ड देन आई डिड अ वेब सीरीज नेम्ड मायोपिया देन इन लंडन आई वॉज शूटिंग फॉर क्विकी एंड राइट नाउ लाइक लास्ट वीक आई हैड मेड इन वेब सीरीज आई साइंड अ वेब सीरीज नेम्ड थर्किस्तान So it is also for a new web content. It is a new web series for a new application and this thing. Yeah. And also one of my film is releasing on 19 July. It was supposed to release on May, but it is pushed now Arjun Patiala. It is with Diljit Dosanjh, Kriti Senon and Varun Sharma. रिसेंट अर्जुन पटियाला तो एक मैं एक बहुत ही छोटा और बहुत ही अच्छा कोकी कलेक्टर प्ले कर रहा हूँ तो इट इज़ वो फिल्म की बिगनिंग में है तो मैं उसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा बट जब फिल्म ओपन होगी तो यस यू विल एंजॉय इट ऑलवेज अमेजिंग दिलजीत इज़ अ वेरी गुड पर्सन एंड मेरे भी उनके साथ काफ़ी अच्छे रिले इनफैक्ट मैं आज ही उनसे बात कर रहा था मैं आज ही उनको बोल रहा था कि ऐसे ऐसे पाजी मैंने वेब सीरीज साइन करी है एंड ऑल तो ही इज़ अ वेरी नाइस पर्सन एज आंट आई वुड जस्ट से कि ऐसा कंटेंट को सपोर्ट करना चाहिए जो बहुत ही यूथफुल है बिकॉज एज फॉर मी आई डोंट थिंक सो आर पेरेंट्स विल एक्सेप्ट दिस वेरी इजीली बट फॉर यू यू शुड बी एक्सेप्टेबल कि जब व्हेन यू गो ऑन टू लाइक जब बच्चे होंगे आपके तब आप बहुत ही एक्सेप्टेड रहें कि हाँ चलो ये आप कर सकते हो ये आप कर सकते हो हमारी जनरेशन को इतना नहीं मिला है बट आई होप सो कि जो नेक्स्ट जनरेशन होगी उसको बहुत ही एक छूट मिले थैंक यू सो मच थैंक यू